दोस्तों, गढ़वाल राइफल के जाबाज मेजर आदित्य कुमार को नवंबर 2017 में एक सूचना मिली जिसमें 4 आतंकी एक घर में छिपे थे। मेजर ने अपनी टीम के साथ उस घर को घेर लिया और एक गली छोड़ दी ताकि उसमें आतंकियों को फंसा कर मारा जा सके। मेजर की यह योजना सफल रही और एक आतंकी गली से भागता हुआ आया। तभी मेजर ने तुरंत अपनी राइफल से सटीक निशाना लगा आतंकी को मार गिराया। तभी एक आतंकी ने घर की खिड़की से फायर खोल दिया। मेजर ने तुरंत मोर्चा संभाला और उस आतंकी को भी मौत के घाट उतार दिया। मेजर आदित्य कुमार ने इस पूरे ऑपरेशन में उत्कृष्ट नेतृत्व, वीरता और अदम्य साहस का परिचय दिया, जिसके लिए उन्हें शौर्य चक्र से सम्मानित किया गया। मेजर आदित्य कुमार को मेरा एक सलाम।